सब्सक्राइब कीजिए इंडियन डिफेंस न्यूज चैनल को और बेल आइकन को दबाइए डिफेंस रिलेटेड न्यूज सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंशुमन नाइक और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इंडियन डिफेंस न्यूज की डिफेंस टॉक सीरीज में, जहां पर हम रोज नए डिफेंस अपडेट्स के बारे में बात करते हैं। तो चलिए देर ना करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की पहली अपडेट तेजस की तरफ से है। तो एक टॉप डिफेंस न्यूज साइट में एक रिपोर्ट के मुताबिक एचएएल के टेस्ट पायलट हर्षवर्धन ठाकुर जी ने अपने ट्विटर हैंडल में कुछ पोस्ट डाला था, जिससे पता चला था कि तेजस को खरीदने के लिए अभी नॉर्थ अमेरिकन कंट्रीज की तरफ से एचएएल के पास रिक्वेस्ट किया जा रहा है। उनके मुताबिक अभी कोलंबिया की तरफ से अपनी इजरायली ओरिजिन KF-IR फाइटर जेट को रिप्लेस करने के लिए नए फाइटर जेट की तलाश किया जा रहा है और वो अभी तेजस को खरीदने के लिए इंटरेस्टेड है। साथ ही अभी ये भी पता चला है कि कोलंबिया की तरफ से अभी यूनाइटेड स्टेट्स, स्वीडन और स्पेन के साथ भी फाइटर जेट को खरीदने के लिए बातचीत किया जा रहा है। इसमें से स्वीडन की तरफ से अपनी ग्रिपन, यूनाइटेड स्टेट की तरफ से F-16 और स्पेन की तरफ से यूरोफाइटर को ऑफर किया गया है। लेकिन अभी तक एचएएल की तरफ से कोलंबिया को कोई भी फॉर्मल रिपोर्ट नहीं दिया गया, जिस वजह से ये खबर कितना पक्का है ये बताना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है। अगला अपडेट पाकिस्तान की तरफ से है। तो रिसेंटली इंडियन आर्मी के वाइस चीफ लेफ्टिनेंट जनरल SK साइनी जी ने मीडिया को बताया कि पाकिस्तान ऑक्युपाइड कश्मीर में जो आतंकी ठिकाने थे, यानी कि जो सुअरों के अड्डे थे, उनको अभी दोबारा से एक्टिव कर दिया गया है। यानी कि फिर से सुअरों की फार्मिंग वहां पर चालू कर दिया गया है। पिछली बार जब हमारे मिराज आके इनकी पकौड़ा और तंदूरी बनाकर आए थे तो कुछ दिनों तक इनको इनएक्टिव कर दिया गया था, लेकिन फिर से इनको एक्टिव किया जा रहा है। आप सभी को याद होगा कि 2019 की जो लास्ट क्वार्टर था उसमें पाकिस्तान की तरफ से कई बार सीज फायरिंग का उल्लंघन किया गया था और ये 2019 के एंड में एकदम पीक पर था और इसी दौरान इन सुअरों को वहां पर दोबारा सेटल किया जा रहा था। वहीं पर एनसीसी की रैली के दौरान पीएम नरेंद्र मोदी जी ने पाकिस्तान को थोड़ा सा रोस्ट करते हुए कहा कि हमने सर्जिकल स्ट्राइक किया, हमने एयर स्ट्राइक किया और इसमें पाकिस्तान के कई सारे आतंकवादी मारे गए थे। लेकिन अभी ये लोग समझ नहीं पा रहे। आज तक पाकिस्तान हमारे साथ प्रॉक्सी वॉर करता आ रहा है, क्योंकि जितनी दफा आमने सामने की लड़ाई हुई थी ये लोग हार गए थे और अगर जंग हुआ तो हमारे फोर्सेस को पाकिस्तान को हराने के लिए 10 से 12 दिन का समय भी नहीं लगने वाला है। अगला अपडेट इंडिजिनस राइफल्स को लेके है। तो होम मिनिस्ट्री की तरफ से अभी LWE स्टेट्स को अपने पुलिस डिपार्टमेंट के लिए फॉरेन मेड राइफल्स के बदले इंडियन मेड राइफल्स का इस्तेमाल करने को कहा गया है। हमारे ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड की तरफ से जिन राइफल्स को मैन्युफैक्चर किया जाता है उनको आराम से एंटी माओइस्ट ऑपरेशन के दौरान इस्तेमाल किया जा सकता है। अभी टोटल 4 राइफल्स को शॉर्टलिस्ट किया गया है, जिनको फ्यूचर में पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से एंटी माओइस्ट ऑपरेशन में इस्तेमाल किया जाएगा। इसमें से सबसे पहले तो त्रिची असॉल्ट राइफल और AK-203 राइफल को रखा गया है और उसके बाद SLR और AK-47 को जगह दी गई है। होम मिनिस्ट्री के मुताबिक भारत में अभी 11 ऐसे स्टेट हैं जो कि लेफ्ट विंग अफेक्टेड स्टेट हैं और इसमें हमारा उड़ीसा भी शामिल है। गवर्नमेंट की तरफ से नए राइफल्स को खरीदने के लिए कुछ गाइडलाइंस को भी इशू किया गया है, जिसके मुताबिक सबसे पहले तो पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से इन राइफल्स को टेस्ट किया जाएगा और जिन एरिया में इनको इस्तेमाल किया जाएगा उसकी क्लाइमेट कंडीशन के हिसाब से इनको एक्सटेंसिवली टेस्ट करने के बाद ही इनको बाद में इंडक्ट किया जाएगा। अगला अपडेट पाम ऑयल को लेके, और इस बार हम मलेशियन पाम ऑयल की बात नहीं कर रहे हैं। यहाँ पर नेपाल से इंपोर्ट होने वाली पाम ऑयल की बात की जा रही है। तो दरअसल नेपाल से भारत जीरो ड्यूटी में पाम ऑयल को इंपोर्ट करता है और इसे साउथ एशियन फ्री ट्रेड एक्ट के अंदर किया जाता है। अब सब जानते हैं कि नेपाल और भारत के संबंध काफी अच्छे हैं, जिस वजह से नेपाल को भारत की तरफ से काफी सारे रिलैक्सेशन दिया जाता है। लेकिन अभी हमारे सॉल्वेंट एक्सट्रैक्टर एसोसिएशन की तरफ से कॉमर्स मिनिस्ट्री को लेटर लिखा गया है, जिसमें बताया गया है कि भारत की तरफ से अभी नेपाल से जीरो ड्यूटी से जिन पाम ऑयल को इंपोर्ट किया जा रहा है, इसकी वजह से हमारे डोमेस्टिक रिफाइन इंडस्ट्री अफेक्टेड हो रही है, जिस वजह से अभी हमारे एडिबल ऑयल ट्रेड बॉडी यानी कि सॉल्वेंट एक्सट्रैक्टर एसोसिएशन की तरफ से बताया गया कि जितनी जल्दी हो सके इस पर पाबंदी लगाई जाए। अगला अपडेट इंडियन एयरफोर्स की सारंग हेलीकॉप्टर टीम को लेके है। तो रिसेंटली सिंगापुर में होने वाली एयर शो में पार्टिसिपेट करने के लिए इंडियन एयरफोर्स की सारंग टीम को इनवाइट किया गया था, लेकिन सिंगापुर की रिक्वेस्ट को इवैल्यूएट करने में डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से इतना डिले किया गया कि इस बार की जो सिंगापुर की एयर शो है उसमें हमारी सारंग टीम पार्टिसिपेट नहीं कर पाएगी। सिंगापुर की रिक्वेस्ट को रिस्पॉन्ड करने के लिए हमको दिसंबर तक का वक्त दिया गया था, लेकिन इसी बीच डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से उनको कोई भी कंफर्मेशन नहीं दिया गया। इसके बाद भी उनकी तरफ से हमको एडिशनल टाइम दिया गया, लेकिन फिर भी अभी तक इसको लेके कोई भी डिसीजन नहीं लिया गया है। सिंगापुर की एयर शो 11 से 16 फरवरी तक होने वाली है और इसमें पार्टिसिपेट ना करने की एक मेजर वजह हमारी डिफेंस एक्सपो हो सकती है,
क्योंकि डिफेंस एक्सपो 9 फरवरी तक चलने वाली और 9 फरवरी को भी एयर शो को प्लान किया गया है जिसमें सारंग टीम पार्टिसिपेट कर सकती है। तो शायद इतनी टाइट शेड्यूल की वजह से इस बार सिंगापुर की एयर शो में पार्टिसिपेट ना करने का फैसला किया गया है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।